अभी आप देख सकते हैं जैसे ही बारिश तो ज़बरदस्त ही पड़ती है। 15 दिन कितना फुल है। नारायणपेट में वाटरफॉल है, बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम है। उम्मीद करता हूँ ये दोस्तों ये वीडियो में हमारे साथ आप लास्ट तक जरूर जुड़ेंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। चलिए